नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निधि और आपका मेरे इस YouTube चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपके लिए हेयर की मस्ट ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली हूं। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, आप अपने हेयर की ग्रोथ को बढ़ाना चाहते हैं, आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, आपके बालों में आए दिन जुए की समस्या लगी रहती है, सूरज की यूवी किरणों से आपके हेयर डैमेज हो गए हैं, क्योंकि फ्रेंड इस समय गर्मी बहुत ज्यादा चल रही है और 10 मिनट के लिए भी अगर आप बाहर जाते हो तो सूरज की यूवी किरणें आपके हेयर को डैमेज कर देती हैं। आपको दो मुंह बालों की समस्या या फिर आपको व्हाइट हेयर की प्रॉब्लम हो गई है समय से पहले ही। वैसे तो मैंने इस पे जो एक होम रेमेडी बनाई थी जिसमें मैंने चावल का पानी बताया था, जो कि इन सभी मस्ट ऑफ प्रॉब्लम को हेयर की जो होती है इनको सॉल्व करने में आपकी हेल्प करता है। लेकिन फ्रेंड उसमें मुझे काफी सारी कमेंट्स आ रही थी कि दीदी हमारे पास इतना ज्यादा टाइम नहीं होता है कि हम DIY बनाएं और इनको यूज करें, और कुछ लोग जॉब करते हैं तो उनके पास इतना ज्यादा टाइम नहीं होता है। तो कमेंट्स में देखने को मिला कि जो मेरे सब्सक्राइबर थे वो बोल रहे थे दीदी कोई आप अच्छा सा जो है शैम्पू रिकमेंड कीजिए या अच्छा सा जो है ऑयल रिकमेंड कीजिए। आपकी रिक्वेस्ट को पूरा करना मेरा फर्ज था, इसलिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जिसे काफी टाइम से मैं खुद यूज कर रही हूँ और जिसका रिजल्ट मुझे बहुत ही अच्छा देखने को मिला। तो मैंने सोचा मुझे इस प्रोडक्ट को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। अगर वो प्रोडक्ट आपको पसंद आता है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील या फिर आपके केमिस्ट स्टोर से कहीं से भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड इसके लिए आपको चाहिए नेचर श्योर हेयर ग्रोथ ऑयल। फ्रेंड ये हेयर आपके बालों की मस्ट ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करने में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है, ये वादा करता है। फ्रेंड बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स की तो इसके अंदर यूज किए गए हैं नील भृंगड़ी, ब्रह्मराज केसरी, महामोई जिसे हम धतूरा बोलते हैं, तिल, त्रिफला, ये सभी इसके अंदर मौजूद है। तो 10 ml की हमको यहाँ पे इसकी क्वांटिटी मिलती है। और फ्रेंड इसे जो है इंडिया की जानी मानी वेस्ट एंड ड्राई कंपनी ने बना के रेडी किया है। फ्रेंड अब बात करते हैं इसकी यूज की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कंपनी वादा करती है ये आपके बालों की ग्रोथ को तेजी से बढ़ाएगी, हेयर फॉल को स्टॉप करेगी, बोल्डनेस यानी कि अगर आपको गंजेपन की शिकायत चाहिए, आपको जूहों से बचाएगी, आपको व्हाइट हेयर की प्रॉब्लम है उससे बचाने में आपकी हेल्प करेगी, सूरज की यूवी रेज से आपके बालों को बचाएगी। तो मैंने बात करते हैं इसे यूज करने की। तो मैंने इसे यूज करने के लिए जब आप नहाने जाते हो उससे 2 घंटे पहले इस ऑयल से आपको अपने बालों की अच्छे से मसाज करनी है। ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ठीक सी लेनी है, पूरी चंपी करनी है अपने हेयर पे, स्कैल्प पे, पूरे पे इसकी अच्छे से मसाज करनी है। 2 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 2 घंटे बाद आपको अपने जो हेयर है इनको वॉश कर लेना है। फ्रेंड इसके रेगुलर यूज से जैसे आप नॉर्मली ऑयल यूज करते हो उसकी जगह पे जब आप इस ऑयल को यूज करोगे तो आपको आपके हेयर में बहुत ही ज्यादा बदलाव देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड आप एक बार इसे ट्राई कीजिएगा और आपका जो एक्सपीरियंस है वो मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिएगा। बाय, टेक केयर।